Good morning, class 3. Today we will do the lesson Little Tiger, Big Tiger. This lesson is on page number 69 in your book. Page number 69, Little Tiger, Big Tiger, Unit 7, Lesson 14. Okay? Unit 7, Lesson 14, page 69, Little Tiger, Big Tiger. Let's start reading. Point your finger. There was a mother tiger and her small tiger cub. Cub is the name of a child of a lion or a tiger. Lion या टाइगर के बच्चे को कब कहते हैं. तो एक बार एक मदर टाइगर थी और उनका एक बेबी था, एक छोटा सा टाइगर कब. They lived near a river in a shady jungle. When the sky was dark, the mother tiger hunted for deer and pig. वो दोनों माँ बेटे एक रिवर के पास में एक शेडी जंगल में रहते थे. शेडी जंगल मीन्स एक जंगल जिसमें बहुत सारे ट्रीज होते हैं, तो नीचे तक सूरज की धूप नहीं पहुंच पाती, तो इट बिकम्स ऑल शेडी, है ना, छाँव छाँव सी रहती है जंगल में. तो जब स्काई डार्क हो जाता था तो मदर टाइगर रात के वक्त डियर और पिग को हंट करने जाती थी. टाइगर्स आर बेसिकली नॉक्टर्नल एनिमल्स, जो रात को उनको ज़्यादा अच्छा दिखाई देता है और रात को बहुत अच्छी हंटिंग करते हैं. वैसे तो टाइगर्स दिन को भी हंटिंग करते ही हैं, बट द आईज वर्क प्रॉपरली एट नाइट. रात को क्या होता है, किसी और जानवर से खतरा नहीं होता, क्योंकि बहुत कम जानवर होते हैं जो रात को निकलते हैं. सो नॉक्टर्नल एनिमल्स आर द एनिमल्स विच हंट एट नाइट एंड डायर्नल एनिमल्स आर द एनिमल्स विच हंट ड्यूरिंग डे. Okay, nocturnal and diurnal. Next, the tiger cub stayed close by his mother's side. जो टाइगर कब था वो अपनी मम्मी के पास पास ही चलता था. When the langur monkey saw her, he called a loud, harsh call. Watch out! A tiger is coming. The sambar deer bellowed. The khakar deer barked, and sometimes the game got away. तो जब लंगूर मंकी ने देखा कि टाइगर हंटिंग के लिए निकली है, टाइग्रेस हंटिंग के लिए निकली है, तो उसने जोर से लाउड हार्श कॉल, तीखी आवाज़ लगा के सारे एनिमल्स को अलर्ट कर दिया कि वॉच आउट, ध्यान रखो, टाइगर आ रहा है. सांबर डियर जोर से बेलो किया, रोया, चिल्लाया. ककर डियर ने जोर से आवाज़ की, बाकिंग जैसी. और समटाइम्स, और कभी कभी इस वजह से जो गेम था, गेम मीन्स जो प्रे था, जिसको वो टाइग्रेस मारना चाहती थी, पकड़ना चाहती थी, खाना चाहती थी, वो भाग गए, गॉट अवे. तो उसको गेम कहते हैं. सो गेम इज द प्रे. जिस एनिमल को पकड़ना चाह रहे हैं, दैट एनिमल इज कॉल्ड द प्रे और द गेम. She hunted then for jungle fowl, for pheasant and for frog, or went to the river for fish. तो बड़े जानवर तो भाग गए, तो अब वो छोटे छोटे जानवरों के लिए हंटिंग करती है. जंगल फाउल जो जंगली मुर्गी होती है, फेजेंट इज अ बर्ड, तीतर, एंड फ्रॉग मेंढक को पकड़ने की कोशिश करती है, या फिर रिवर के पास जाके फिश को पकड़ने की कोशिश करती है, क्योंकि बड़े एनिमल्स तो सब भाग गए. But she did not hunt every night. रोज रात को हंटिंग नहीं करती. If the moon was bright, the mother tiger lay down and waited for the dawn. अगर रात को चंद्रमा बहुत चमक रहा है तो मदर टाइगर, फुल मून नाइट है, बहुत रोशनी हो रही है, तो मदर टाइगर चुपचाप लेट जाती थी और बिल्कुल अर्ली मॉर्निंग का इंतज़ार करती थी. She twitched the tip of her tail and the tiger cub pounced on her tail again and again. और जब वो लेटी रहती थी, वो अपनी टेल की जो टिप थी उसको ट्विच करती थी, मतलब ऐसे हिलाती थी, और जो टाइगर कब था उसके ऊपर बार बार जंप करता था. इट वॉज एन एक्सरसाइज फॉर द लिटिल कब कि वो कैसे अपनी मम्मी की टेल को पकड़े ताकि उसके आईज, उसके हैंड्स फास्ट मूव कर सके. तो उसके लिए एक ट्रेनिंग चल रही थी इस प्रकार से. Next page. If he went too far away, the mother tiger called him with a low, quiet grunt. The tiger cub came back, but he did not like to stay near his mother in the jungle at night.
तो जब वो ज़्यादा दूर चला जाता था बच्चा, तो मम्मी उसको हल्की सी क्वाइट ऐसे आवाज़ करती थी, रोर, और उसको अपने पास बुला लेती थी। टाइगर कब आ तो जाता था, लेकिन उसको अपनी मम्मी के पास रात के वक्त रहना अच्छा नहीं लगता था। उसको लगता था मैं अकेला जंगल में घूमूं, लेकिन अभी वो छोटा था, खतरा बहुत था जंगल में। One night, the mother tiger was tired and closed her eyes. The tiger cub saw a tiny frog hopping along the ground. The tiger cub pounced, but the frog hopped away. एक रात को मदर टाइगर काफ़ी थक गई थी और उन्होंने लेटे लेटे अपनी आंखें बंद कर दी। टाइगर कब ने उसी वक्त एक छोटे से फ्रॉग को देखा जो हॉप हॉप करके ग्राउंड पे घूम रहा था। टाइगर कप ने उसको पाउंस किया, पकड़ने की कोशिश की, लेकिन वो फ्रॉग हॉप्ड अवे, भाग गया, क्योंकि टाइगर कप की अभी इतनी प्रैक्टिस नहीं थी। इट वाज अ स्मॉल टाइगर। ही चेज्ड द फ्रॉग एंड कॉट इट एंड टर्न टू शो हिज मदर। तो वो फ्रॉग के पीछे भागा, एक बार दो बार हॉप करता रहा, उसको पाउंस करता रहा, लेकिन वो फ्रॉग बचता जाता, तो काफ़ी दूर निकल आए। तो अब उसने फाइनली उसको पाउंस करके पकड़ लिया और पकड़ के पीछे मुड़ के अपनी मम्मी को दिखाने के लिए लेके गया। बट शी वॉज नॉट इन साइट। इंस्टेड ही सॉ अ टाइगर बिगर देन हिज मदर नियर हिम इन द जंगल। तो वो फ्रॉग के पीछे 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 चलते चलते काफ़ी दूर निकल आया था। तो जब उसने फ्रॉग को पकड़ के पीछे मुड़ के मम्मी को दिखाना चाहा, तो मम्मी तो दिखाई नहीं दी। उसके उनके मम्मी के बदले कौन दिखाई दिया? एक बड़ा टाइगर, जो मम्मी से भी बड़ा था, और वो बिल्कुल पास में खड़ा था टाइगर कब के उस जंगल में। The tiger's green eyes glistened as he watched the tiger cub. The tiger cub was frightened. He could not hide or run. He let the frog hop away. The tiger crept up closer to the little tiger cub. वो जो टाइगर था उसकी आंखें ग्रीन ग्रीन चमक रही थी जब उसने उस टाइगर कब को देखा। शायद वो उसको खाना चाहता था। टाइगर कब डर गया। वो न छुप सकता था न भाग सकता था। टाइगर बहुत स्ट्रांग था, एक ही पाउंस में पकड़ लेता उसको, एक ही जंप में पकड़ लेता। तो बेचारा कब इतना डर गया कि जिस फ्रॉग को उसने इतनी मेहनत से पकड़ा था उसको भी छोड़ दिया, और वो जो टाइगर था वो उसके पास आने लगा, लिटिल कब के पास आने लगा। But a roar filled the jungle, the roar of the mother tiger. She faced the other tiger and he went away. पर तभी पूरे जंगल में एक जोर की दहाड़ हुई। पूरा जंगल उस दहाड़ की आवाज़ से भर गया। वो दहाड़ किसकी थी? मदर टाइगर की। वो बिल्कुल उस बड़े टाइगर के सामने आके खड़ी हो गई और वो बड़ा वाला टाइगर चला गया। The mother tiger liked to roar, a loud big tiger roar, to tell all the other animals in the jungle that she was there. मदर टाइगर को जोर से रोर करना, आवाज़ निकालना, टाइगर की रोर करना बहुत अच्छा लगता था। वो सारे जंगल को बताना चाहती थी कि मैं हूँ यहाँ पे। All the other animals in the jungle kept far far away. सारे एनिमल जंगल के दूर रहते थे टाइगर टिग्रिस की रोर सुन के। The tiger cub also liked to roar. Next page. A loud tiger cub roared to tell all the other animals in the jungle that he was there. टाइगर कब की भी इच्छा होती थी कि मैं भी रोर करूं, जोर की लाउड टाइगर कब रोर करूं, सारे एनिमल्स के जंगल में बता दूं कि मैं भी हूं यहाँ पे। But all the other animals in the jungle were not afraid at all and none of them ran away. लेकिन सारे एनिमल जंगल के बिल्कुल भी नहीं डरते थे टाइगर कब की रोर से, और कोई भी none of them, एक भी एनिमल भागता नहीं था छोटे टाइगर की रोर सुन के। But there came a year when the small tiger cub was a full grown tiger. He walked for miles alone, hunting for game at night. तो एक साल आया, बहुत टाइम बाद वो टाइगर भी बड़ा हो गया। तो एक साल आया जब वो छोटे से टाइगर कब एक बड़ा टाइगर कब में कन्वर्ट हो गया, बड़ा हो गया। वो अकेला चलता था, माइल्स किलोमीटर्स अकेला जंगल में घूमता रहता था। रात को जानवर पकड़ने के लिए, प्रे पकड़ने के लिए, गेम पकड़ने के लिए घूमता रहता था। When he roared to tell all the other animals in the jungle that he was there, all the other animals in the jungle kept far far away.
जब वो रोर करता था सारे एनिमल्स को बताने के लिए कि मैं हूँ जंगल में, तो सारे एनिमल्स उससे बहुत दूर दूर रहते थे. And the great big tiger that had been a small tiger cub, hearing his own loud roar, smiled to himself, a great big tiger smile. तो जब वो बड़ा टाइगर, जो वो छोटा सा कप था, बड़ा हो गया था, तो जब वो रोर करता था तो वो अपनी खुद की लाउड रोर, तेज आवाज सुन के बहुत बड़ी टाइगर स्माइल देता था. और वो खुश होता था कि जब मैं छोटा था तो मैं सोचता था कि मैं इतनी बड़ी रोर कब करूंगा अपने मम्मी जैसी, और अब मैं इतनी बड़ी रोर कर सकता हूँ कि सारे जंगल के एनिमल्स मुझसे डरते हैं. So this story is written by Louis Hamilton Fuller. Louis Hamilton Fuller. Let's read it once again. जब भी आपको कोई लेसन दिया जाता है, you have to read it 3 times. पहले आपको खुद पढ़ना है, फिर आपको वीडियो से समझना है, and then you have to read it again. Little tiger, big tiger. There was a mother tiger and her small tiger cub. They lived near a river in a shady jungle. When the sky was dark, the mother tiger hunted for deer and pig. The tiger cub stayed close by his mother's side. When the langur monkey saw her, he called a loud, harsh call. Watch out! A tiger is coming. The sambar deer bellowed, the kakkar deer barked, and sometimes the game got away. She hunted then for jungle fowl, for pheasant, and for frog, or went to the river for fish, but she did not hunt every night. If the moon was bright, the mother tiger lay down and waited for the dawn. She twitched the tip of her tail, and the tiger cub pounced on her tail again and again. If he went too far away, the mother tiger called him with a low, quiet grunt. The tiger cub came back, but he did not like to stay near his mother in the jungle at night. One night, the mother tiger was tired and closed her eyes. The tiger cub saw a tiny frog hopping along the ground. The tiger cub pounced, but the frog hopped away. He chased the frog and caught it and turned to show his mother, but she was not in sight. Instead, he saw a tiger, bigger than his mother, near him in the jungle. The tiger's green eyes glistened as he watched the tiger cub. The tiger cub was frightened. He could not hide or run. He let the frog hop away. The tiger crept up closer to the little tiger cub, but a roar filled the jungle, the roar of the mother tiger. She faced the other tiger and he went away. The mother tiger liked to roar, a loud big tiger roar, to tell all the other animals in the jungle that she was there. All the other animals in the jungle kept far, far away. The tiger cub also liked to roar, a loud tiger cub roar, to tell all the animals in the jungle that he was there. But all the other animals in the jungle were not afraid at all, and none of them ran away. But there came a year when the small tiger cub was a full grown tiger. He walked for miles alone, hunting for game at night. When he roared to tell all the other animals in the jungle that he was there, all the other animals in the jungle kept far, far away. And the great big tiger that had been a small tiger cub, hearing his own loud roar, smiled to himself, a great big tiger smile. By Louis Hamilton Fuller. Okay, children, read this lesson. Thank you so much.